मीत भाई, मनोज भाई का कमेंट आया है, उनका बजट है 1 लाख के अंदर, उनको एकदम पावरफुल पीसी बिल्ड चाहिए। 1 लाख के अंदर हम मनोज भाई को दे देंगे Ryzen 7 का 9700X का प्रोसेसर है, 16GB रैम, 512GB स्टोरेज हो गया, RTX 5060 Ti 8GB का ग्राफिक कार्ड है, AMD में जाना तो 9060 XT 16GB वाला ग्राफिक कार्ड है, एक 750 वाट का पावर सप्लाई है, एक लिक्विड कूलर एकदम फ्री है और एक 4 फैन का गेमिंग कैबिनेट है। टोटल पीसी बिल्ड के बाद आपको मिलने वाला है गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो, एक माउस पैड, एक स्पीकर, एक हेडफोन एकदम फ्री। कंप्लीट पीसी बिल्ड था मेरा 1 लाख रुपीस का। तो आओ और जल्दी डील ग्रैब करो क्योंकि बहुत लिमिटेड स्टॉक्स मेरे पास अवेलेबल है पहले वाली प्राइसिंग पे। जैसे प्राइसिंग बढ़ेगा तो थोड़ा प्राइसिंग चेंज भी हो सकता है। तो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, आप जल्दी से कांटेक्ट कर सकते हो द एक्सट्रीम सॉल्यूशन को।